27 बीघा वाली 4 कॉलोनियों में तोड़फोड़। बीडीए की टीम ने इज्जतनगर थाने के इलाके की 4 कॉलोनियों में बुलडोजर चलाकर तोड़फोड़ की है। प्लाटों की निशानदेही को भरी गई नींव, सड़क और बाउंड्री वाल को तोड़ दिया गया। इनमें सबसे बड़े रकबे 20 बीघा में कॉलोनी सचिन सक्सेना मोहम्मद तौफीक खजूरिया में विकसित कर रहे थे। यहीं 4 बीघा की कॉलोनी सिराज और नूर हसन मिलकर विकसित करा रहे हैं। अतीक मुल्ला जी की करीब 5 बीघा और पवन शर्मा की 8 बीघा वाली कॉलोनी का भी लेआउट प्लान पास नहीं कराया गया है। चारों कॉलोनियों में कार्रवाई बीडी के सहायक अभियंता धर्मवीर सिंह अवर अभियंता संदीप कुमार की देखरेख में की गई। सभी को चेतावनी दे दी गई है कि बगैर नक्शा पास कराए निर्माण कराने पर बुलडोजर एक्शन होगा। साथ ही ऐसी कॉलोनियों में प्लाट या मकान लेने वालों को सचेत कर दिया गया है कि कागजात की तस्दीक और नक्शा वगैरह चेक करने के बाद ही सौदा तय करें, ताकि आगे परेशानी में फंसने से बच सकें।